अगर सालों के इस्तेमाल के बाद माइक्रोवेव बहुत ज्यादा गंदा हो चुका है तो उसको साफ करने के लिए उसके अंदर एक होममेड लिक्विड रखिए और माइक्रोवेव कर लीजिए 10 मिनट के लिए। तो इस लिक्विड को बनाने के लिए एक बोल में डालिए कोई भी डिश वॉश लिक्विड, साथ ही विनेगर, पानी और बेकिंग पाउडर डालने के बाद इसको एक बार चला लें। इसको पकाने के बाद आपके माइक्रोवेव के अंदर के सारे स्टेन्स इसकी स्टीम की वजह से लूजन अप हो जाएंगे और अगर आप स्क्रब करेंगे तो सारा स्टेन्स हट जाएंगे। अगर आपको जरूरत पड़े तो इसी लिक्विड में अपना स्क्रब डिबोइए और उसको अच्छी तरह साफ कर लीजिए। साफ करने के बाद जस्ट लुक एट दिस ब्यूटी। इस लिक्विड के साथ आप अपने माइक्रोवेव हमेशा रख सकते हैं साफ। शेयर कीजिए उन दोस्तों के साथ जिनके घर पे माइक्रोवेव बहुत गंदे हैं और कमेंट सेक्शन में लिखिए स्किन हैक अगर आप पिगमेंटेशन से परेशान हैं।